हेलो शुभम, आपका फोन आ रहा है। हेलो शुभम, आप कहाँ पर चल गए? आपका मोबाइल का रिंग बहुत ही देर से बज रहा है। आकर अपना फोन उठाइए और बात कर लीजिए, अन्यथा आपका कॉल कट जाएगा। आप बात भी कर पाइएगा नहीं। फोन उठाइए और ढेर सारी बात कीजिए। शुभम जी, प्लीज पिक अप द कॉल। आपसे रिक्वेस्ट है, फोन उठाइए।